आप सभी को सलाम और नमस्कार। मैं डॉक्टर सरताज आलम अयान ईएनटी हॉस्पिटल से बोल रहा हूँ। ये हॉस्पिटल हुसैनी मोड़ बिंदुसार रोड सिवान में है। आज मैं आप लोगों से कराटे के बारे में कुछ बात करूँगा। अक्सर समस्याएं होती है कि मोटे लोगों में कराटे आते रहता है। कराटे आने का मेन कारण है कि उनके गले में जगह नहीं रहती है और नाक भी ब्लॉक रहता है, नाक में मांस हो जाता है और नाक के बीच की हड्डी टेढ़ी होने से स्पेस कम रहता है, जिसके चलते खराटा आता है और गले में भी स्पेस कम रहता है। तो इनसे बचने के कुछ उपाय हैं जो हम आप लोगों से बात करना चाहता हूँ इसके बारे में। ज़्यादातर ये समस्या मोटे लोगों में आती है, तो इसमें मोटापा कम करना रहता है, फैटी चीज़ का इस्तेमाल कम करिए और एक्सरसाइज करिए, डाइटिंग करिए। इससे कुछ वेट कम होता है, उससे जो है चर्बी की कमी होती है। चर्बी की कमी होने से गले में स्पेस बनता है। और अगर डीएनएस है और नाक में मांस है तो इसके लिए ईएनटी सर्जन से कंसल्ट करना रहता है। अगर इन सब समस्याओं से आप लोग जूझ रहे हैं तो आप बेहतर इलाज चाहिए तो आप लोग मेरे क्लिनिक पे आइए। मेरा क्लिनिक अयान ईएनटी हॉस्पिटल बिंदुसार रोड हुसैनी मोड़ सिवान में है। धन्यवाद।